फंक्शनलिज्म बाय एयर रेडक्लिफ ब्राउन, राइट, एयर रेडक्लिफ ब्राउन एंड ही हैज डन ए स्टडी इन अंडमान आइलैंडर्स द अंडमानीज आइलैंडर्स. This is the book written by A.R. Radcliffe Brown. The Andaman is Islanders. But before we are going to talk about a structural functionalism given by Radcliffe Brown, he was influenced by Emil Durkheim. Right, and basically Emil Durkheim has proposed the concept of functionalism in sociology. Try to understand. Emil Durkheim was sociologist, right, and at first he developed concept of functionalism in sociology. So in sociology, for the explanation of functionalism, Emil Durkheim has tried to establish analogy between organic functionalism and social functionalism. Right? He said that organism has a structure. So their part work for the fulfillment of the need of organism. In same way, society has a structure. Society has a structure. So society has a structure. So society has their part. Right? Society made up by many component that make about the structure of society. So for social structure, they use term social morphology. Social morphology of society means society and their different part interconnected with each other. And second, he also social activity means part has done some important activity for the fulfillment of the need of society. So activity of the part is known as a function of society, right? A.R. Radcliffe Brown was influenced by that. So A.R. Radcliffe Brown also started a study about that society has a structure. Means society is made up by many component, many parts, right? That structure is known as a social structure. Right? And component of society or part of society has done important work for
maintain of social structure that is known for known as a function of society. Each part has done important function, so the function of whole part is the function of society. So this is the A.R. Radcliffe Brown approach for the structural functionalism. Means if we live in society, so our society is made by individual, village, panchayat, district, state, nation. So we are the part of our society, and part work for how to maintain social structure of society. So that work is a function of society. So in structural functionalism, Radcliffe Brown said that society does function, right? And function does by the part of society is the function of society. So culture or society does not fulfill the basic need of individual, that fulfill the need of society. This is a structural functionalism. समझ में आ गई? आ गई ना? हिंदी में तो ये समझ ही नहीं पाओगे. देखो हिंदी में ये इसलिए नहीं समझ पाओगे क्योंकि हिंदी में इसका वर्ड आएगा संरचनात्मक प्रकारवाद. ठीक है, तो आप नहीं समझ पाओगे. देखो एक्सप्लेन का मतलब है कि ये कह रहा है इसका अप्रोच सीधा है कि सोसाइटी का एक स्ट्रक्चर है. ध्यान देखो, जो सोसाइटी है उसका स्ट्रक्चर है. देखो थ्योरीज में बहुत ज़्यादा है नहीं चीज, बस बेसिक कंसेप्ट अगर आपका क्लियर है तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं होती है. ये कह रहा कि सोसाइटी का स्ट्रक्चर है ना. तो स्ट्रक्चर है तो उस स्ट्रक्चर के जो कंपोनेंट है वो वर्क करते हैं उसको मेंटेन करने के लिए. कैसे वो मेंटेन होगा, है ना? कंपोनेंट इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल का ग्रुप्स है, फिर बड़े ग्रुप हैं, छोटे ग्रुप हैं, दैट इज अ कंपोनेंट. जैसे मान लो कि आपका फैमिली है ना, तो फैमिली में बहुत सारे मेंबर हैं, तो फैमिली का भी तो स्ट्रक्चर है ना. तो फैमिली को बनाए रखने के लिए कौन वर्क कर रहा है वहाँ? फैमिली मतलब सर्वाइव करे, हमारा फैमिली नहीं टूटे, तो कौन वर्क करता है? इंडिविजुअल, हस्बैंड वाइफ जुड़ गए रिलेशन से, मैरिज रिलेशन से, है ना. फिर अदर फैमिली के मेंबर है, रिलेशनशिप से जुड़ गए. तो हम सभी वर्क जो करते हैं, है ना, किसके लिए कर रहे हैं? फैमिली को बनाए रखने के लिए कर रहे हैं. अब ये वर्क जो रेडक्लिफ ब्राउन स्टडी करता है कि जैसे वर्क है तो कैसे, जैसे मान लो किसी बिहेवियर है, ये आपके सिलेबस में नहीं पढ़ना है लेकिन चर्चा हम लोगों ने किया है ना, चर्चा हम लोगों ने किया है किसी बिहेवियर को. ये जॉकिंग रिलेशनशिप मैंने चर्चा किया था, जॉकिंग रिलेशनशिप एंड अवॉइडेंस, है ना. तो जॉकिंग रिलेशनशिप में हमने बात किया कि जीजा साली या देवर भाभी के बीच जॉकिंग रिलेशनशिप है ना. तो एक लड़की जब दूसरे घर से आती है, शादी उसकी होती है, तो इस घर में जब आई दूसरे घर में, तो फिर क्या हो रहा कि उसको अपने जो फादर इन लॉ है उसके साथ अवॉइडेंस मेंटेन करना पड़ा, प्लस उसकी जो एक्टिविटी थी मायके में जहाँ वो एकदम फ्री लाइफ जी रही थी वो अब रिस्ट्रिक्टेड हो गई. तो रिस्ट्रिक्टेड हो गई तो बेलमसी का कहना है कि इससे स्ट्रेस क्रिएट हो रहा उसके बीच, राइट. तो उस स्ट्रेस को रिलीज करने का अगर मैकेनिज्म हो जाए तो उसका स्ट्रेस रिलीज हो जाएगा और उससे
सोशल रिलेशनशिप मेंटेन भी हो जाएगा। तो एक तरफ हम स्ट्रेस फादर इन लॉ के साथ अवॉइडेंस का रिलेशनशिप है, राइट। दूसरी तरफ हम क्या कर रहे हैं कि देवर के साथ जॉकिंग रिलेशनशिप है, हंसी मजाक का रिलेशनशिप है। तो ये दोनों व्यवस्था क्यों आया? रेडक्लिफ ब्राउन कह रहा है कि ये दोनों व्यवस्था, दोनों दो दो तरह के सिस्टम क्यों सोसाइटी ने बनाया? तो सोसाइटी ने ये सिस्टम इसलिए बनाया क्योंकि रिलेशनशिप को मेंटेन किया जाए, राइट। रिलेशनशिप को मेंटेन किया जाए। उसी तरह से आप देखोगे कि जो हम लोग के भी सोसाइटी में भी है कि बुआ, बुआ तो समझते हो आप लोग, तो बुआ की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण होती है जब वो अपने मायके में आती है ना। उसको सबसे ज़्यादा सोशल रिस्पेक्ट दिया जाता है और अपने उसके भाई के बच्चों पर उसको एक स्पेशल अधिकार दिया जाता है। तो ऐसा क्यों बनाया सोसाइटी ने, ऐसा क्यों बनाया? तो इससे रिलेशनशिप मेंटेन हो रहा। ऐसा नहीं कि उसकी शादी हो गई तो शादी होने के बाद वो अपने फैमिली से पूरी तरह से मायके से कट गई। वो शादी के बाद जब अपने मायके वापस आ रही है तो शी इज द मोस्ट ऑनर्ड पर्सन इन देयर पेरेंट हाउस। उसको कोई अवॉइड नहीं कर सकता है। जैसे आप देखोगे मैरिज वगैरह में ज़्यादातर जो रिचुअल्स उसी को करने होते हैं, है ना। और कुछ भी बोल, मतलब बोल देती है, एकदम डायरेक्टली बोल देगी। भाई कोई बोल दे, अरे तुम क्या करते हो, मेरा पूरा तुमने दिया मुझे क्या, सब तो तुम खा रहे हो, पिताजी ने जो अर्न किया उसको तुम खा रहे हो, तुम्हारा बाल बच्चा खा रहा, हमको क्या दिया। ये बुआ ही एक बोल सकती है और उसको कोई जवाब नहीं देता है। देखो ये चीज़ कह रहा है रेडक्लिफ ब्राउन, उस पर स्टडी किया है। ये कह रहा कि इससे मेंटेन हो रहा, क्योंकि उसको जब लॉस हुआ है, अपने घर से गई है। तो देखो दहेज का सिस्टम केवल हम लोग में है, दहेज दुनिया में बहुत कम है, ठीक है। कई जगह ब्राइड प्राइस है, जो ट्राइबल सोसाइटी हैं या किस तरह का व्यवस्था नहीं है, लेकिन वो यहाँ से छोड़ के गई है, जहाँ बचपन से वो उसने अपने अधिकार को इंजॉय किया है, वो छोड़ के जा रही है, राइट। तो उसने बहुत लॉस किया है और इंजॉय कौन कर रहा, उसका भाई इंजॉय कर रहा। तो इसके एवज में उसको स्पेशल राइट दिया गया है। इसलिए जब वो अपने मायके आती है तो वो फील करती है कि हम, मारा यहाँ पर राइट है, हम किसी के भरोसे नहीं हैं। और इससे वो रिलेशनशिप मेंटेन होता है, हम उसको विशेष रेस्पेक्ट दे करके हम इस पूरे रिलेशनशिप को हम मेंटेन करते हैं और इससे सोसाइटी का सोशल स्ट्रक्चर मेंटेन होता है। अब देखो ये छोटी बात नहीं है, अगर ये मान लो कि एंशियंट टाइम में था, मेडिवल में था, आज भी है, तो इसका मतलब क्या है कि वो कुछ फंक्शन तो कर ही रहा है। रेडक्लिफ ब्राउन इसी की बात कर रहा कि सोसाइटी का स्ट्रक्चर वही, मतलब ये मेंटेन क्यों हो रहा, ऐसा क्यों नहीं हो रहा कि हम लोग बिना फैमिली का हो जाएं, बिना ग्रुप्स का हो जाएं, है ना। ऐसा भी तो हो सकता है कि आप बिना फैमिली का, बिना ग्रुप का, बिना इंस्टीट्यूशन का आप हो जाएं, एकदम एंटी सोशल हो जाएं। तो वो कह रहा कि एंटी सोशल आप इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि जो सोसाइटी का जो पार्ट है वो सोसाइटी को बनाए रखने के लिए काम कर रहा, मेंटेन करने के लिए काम कर रहा, और सोसाइटी का मेंटेन होना ही फंक्शन है, यानी सोसाइटी का स्ट्रक्चर जो मेंटेन हो रहा, दिस इज द फंक्शन। तो कह रहा कि इंडिविजुअल का बहुत बड़ा यहाँ पर इम्पोर्टेंस नहीं है, कल्चर या सोसाइटी जो फंक्शन कर रहा उसमें इंडिविजुअल केवल एक एक्टर है, फंक्शन नहीं कर रहा, वो सोशल स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग एक्ट कर रहा। और सोशल स्ट्रक्चर का जो रिलेशन जिस चीज़ पर बेस्ड है वो मेंटेन हो रहा, और इसलिए ये फंक्शन है, इसका मेंटेनेंस ही सोशल स्ट्रक्चर का फंक्शन है, है ना। तब तो हो गया,
तो आप लिख लो, है ना। लिखो, एयर रेड क्लिप ब्राउन, एयर रेड क्लिप ब्राउन हैज प्रपोज्ड थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म, थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म इन हिज फेमस वर्क, इन हिज फेमस वर्क द अंडमानीज आइलैंडर्स 1922, अंडमानीज आइलैंडर्स 1922। He was influenced by Emile Durkheim approach of functionalism He proposed the concept of functionalism in the respect of concept of social structure. He said that each society has a structure. Each society has their structure and their part function for the part function for the maintain of social structure of society but Radcliffe Brown has proposed his structural functionalism approach in different way to Durkheim approach of functionalism. Emile Durkheim has utilized term social morphology for explaining interlinked between social structure and their part and
utilize social physiology, for describe function of society, and he said that part when part carry out activity, this is known as a social physiology. He said that activity of social physiology is the function of society. But Radcliffe Brown said that, necessary condition of existence, is important for the understanding of structural functionalism. He said that for the survival of society, each society has some necessary condition. It is social structure of society. When it is maintained by the part of society through activity, so integration of social structure and their activity, integration of social structure and activity of the part of society is known as a structural functionalism. Give evidence in the favor of his theory by ceremonial weeping in Admanis Islanders. Ceremonial weeping in Admanis Islander.
He also study about kinship behavior in many society. On the basis of a study of kinship behavior in many society, on the basis of a study of kinship behavior, he said that society maintain their social structure through jockeying and avoidance like kinship behavior. Paragraph change kar lo. And avoidance like kinship behavior. But there are some limitation of concept of structural functionalism. These are first, Milnowski said that culture fulfill the basic need of individual, not need of society. Second, Levi-Strauss through his theory of structuralism said that social structure is abstract concept, while Radcliffe Brown present social structure in non-abstract concept. Non-abstract concept. Next, Radcliffe Brown did not give answer. Why there are some part of society functioning against the need of society. Right? Paragraph change kar lo. Therefore, there are some limitation about theory of structural functionalism, but in spite of these limitation, he has given
new insight for the study of culture, basically non-material culture, basically non-study of culture, basically non-material culture. By which we can capable to better understand about, by which we can capable to better understand about, capable to better understand about social relationship, right?